নেতাজীন ধরে বিজেপি সাংগঠনিক সভায় উপস্থিত ছিলেন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী ওই সভা থেকে ওয়াক নিয়ে অমিত শাহ বলেন মমতা দিদি আইনে বিরোধিতা করে কার পক্ষ নিচ্ছেন পুরো বাংলা চাইছে ওয়াকফ ভালোভাবে চলুক পারদর্শিতা আসুক নির্দোষদের জমি যাতে দখল না হয়ে যায় সরকারি জমি যাতে অধিগ্রহণ না হয় কিন্তু মমতা এর বিরোধিতা করছেন দু সাল পর্যন্ত যত বিরোধিতা করার করুন मुख्यमंत्री भाइयों बहनों, बेलडांगा में कार्तिक पूजा के दौरान हमला हुआ सरस्वती पूजा पर हमला हुआ मोहरम निकाल दिया जाए भाइयों बहनों मुस्लिम तुष्टिकरण की सभी सीमाएं ममता दीदी लांग गई मुझे बताओ भाइयों बहनों मन से बताना मोदी जी जो वक्फ का कानून लाए हैं वो अच्छा है या नहीं है जोर से बोलो अच्छा है या नहीं है बंगाल की जमीन बंगाल की सरकार की जमीन वक्फ की भेंट चढ़नी चाहिए क्या जोर से बोलो चढ़नी चाहिए ममता दीदी वक्फ के कानून का विरोध करकर कर, आप किसका पक्ष ले रहे हो पूरा बंगाल चाहता है कि वकअप अच्छे से चले पारदर्शिता आए निर्दोषों की भूमि ना जाए सरकार की भूमि पर अतिक्रमण न हो मगर ये वकअप का विरोध रहे हैं ममता दीदी 2026 तक कर दो जितना विरोध करना है उतना उसके बाद आप मुख्यमंत्री ही नहीं रहो भाइयों बहनों मस्जिदों के इमामों को वेतन देना शुरू किया कोर्ट ने रुकवा दिया बांग्लादेशी और रोहंग्या उनकी मदद से घुसपैठ कर रहे हैं राम जन्मभूमि के भूमि पूजन के दिन सद्भावना जुलूस के नाम पर नाटक किया दुर्गा पूजा का विसर्जन पोस्टपोन किया मुस्लिम कर्मचारियों को रमजान में आधे दिन की छुट्टी दी केरला स्टोरी पर प्रतिबंध लगाया और हाजी नूरुल इस्लाम को टीएमसी का टिकट दिया और अंत में सबसे बड़ी बात मुस्लिम वोट बैंक को खुश करने के लिए ममता दीदी आपने ऑपरेशन सिंदूर का भी विरोध किया विरोध किया कार्यकर्ता भाइयों बहनों मुझे बताइए ये त्रुष्टिकरण बंगाल में चलने देना है क्या जोर से बोलो चलने देना है क्या आज संकल्प कर कर जाइए कि 2026 में ये ममता बनर्जी की सरकार को मूल समय उखाड़ कर हम फेंक देंगे मूल समय उखाड़ कर ब्यूरो रिपोर्ट एनडी बांग्ला न्यूज সবার আগে সব খবর সঠিক খবর পেতে ফেসবুক পেজটি ফলো করে এবং ইউটিউব চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে রাখুন আর শেয়ার করতে ভুলবেন না